वेटमेक्स प्रस्तुत करता है CRDX पावर, एक प्रभावी हर्बल तैयारी जो पोल्ट्री में खांसी, जुकाम, कोरज़ा, CRD और ब्रोंकाइटिस जैसी सांस संबंधी समस्याओं में तेज राहत देती है। CRDX पावर छींक, खांसी और भारी सांस जैसी दिक्कतों को कम करने में मदद करता है। यह NDV जैसी लाइव वैक्सीनेशन के बाद होने वाली प्रतिक्रिया को भी नियंत्रित करने में सहायक है। इसके नियमित उपयोग से बर्ड्स की ग्रोथ रेट बेहतर होती है और एंटीबायोटिक के उपयोग में कमी आती है। CRDX पावर आपकी पोल्ट्री के लिए सुरक्षित, भरोसेमंद। ऑर्डर और जानकारी के लिए तुरंत संपर्क करें 916354580964।